नमस्कार दोस्तों, स्वागत है मेरे चैनल मेडिसिन नॉलेज में। तो दोस्तों एक और वीडियो के साथ आ गया हूं मैं आप लोग के बीच में। दोस्तों आज का हमारा टॉपिक होगा एंटी एलर्जी, गले से रिलेटेड, चेस्ट कंजेशन, बलगम वाली खांसी या फिर खराश होती है या गला हमेशा जाम रहता है, तो उस चीज़ में कौन सी मेडिसिन सबसे ज़्यादा बेस्ट काम करेगी। आज हम उसी चीज़ के बारे में बात करेंगे। तो दोस्तों चलिए जानते हैं। दोस्तों जानने से पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लो और ऑल नोटिफिकेशन वाली बटन को क्लिक कर देना। तो दोस्तों आप देख सकते हो मैंने डाबर हनी टस मधुबानी लिया है। इसके बारे में मैं सारी बात बताऊंगा, किस किस चीज़ में यूज़ होता है, क्या बेनिफिट है, क्या साइड इफ़ेक्ट है और क्या प्राइस है, कितने का मिलेगा, कहाँ मिलेगा, हर एक चीज़ हम इसके बारे में जानेंगे, पूरी जानकारी। तो चलिए जानते हैं। दोस्तों जानने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, इस मेडिसिन की जानकारी लेने के लिए कृपया करके वीडियो को पूरा एंड तक देखें और बिल्कुल भी स्किप ना करें। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों पहले हम इसका जानेंगे डाबर हनी टस मधुबानी का कंटेंट। तो पहले हम कंटेंट देखेंगे। सीतोफलादी चूर्ण, अश्वगंधा काढ़ा, वैसा बहुत ही ऐसा कंटेंट है जो अपने चेस्ट कंजेशन या बलगम वाली खांसी या किसी भी तरह का गले की प्रॉब्लम हो, खराश हो रही हो, उस चीज़ में बहुत ही ज़्यादा बेस्ट काम करने वाला है। ये जो चीज़ है बिल्कुल भी मेडिसिन की तरह यूज़ नहीं करना है आपको। ये जैसे आप लोग च्यवनप्राश खाते हो उस टाइप का है ये, और बिल्कुल प्योर आयुर्वेदिक है। और प्लस इसके अंदर हनी, मुलेठी, तुलसी, बहुत ऐसी चीज़ें जो हमारे गले के सिस्टम को बिल्कुल फाइन और ओके कर देगी, बिल्कुल ही फिट कर देगी, गले का कभी प्रॉब्लम ही नहीं होगा। और आपको इस्तेमाल इसको कैसे करना है, 5 से 10 ग्राम आपको सुबह शाम लेना है। और क्वांटिटी की बात करें तो आप देख सकते हो 150 ग्राम है इसमें क्वांटिटी। और एमआरपी की बात करें तो आप एमआरपी देख ही सकते हो 95 है। और दोस्तों जिस मेडिसिन की बहुत ज़्यादा डिमांड और रिक्वायरमेंट होती है मैं उसी चीज़ पे वीडियो बनाता हूँ। तो दोस्तों इसकी बहुत ज़्यादा डिमांड रिक्वायरमेंट है और मैं आपको बता दूँ हर एक मेडिकल स्टोर पे मिल जाएगा। कंपनी की बात करें तो डाबर है, बहुत ब्रांडेड कंपनी है, ऑनलाइन भी आप परचेज कर सकते हो। और दोस्तों इसको इस्तेमाल करना भी बहुत आसान है। और एक सबसे बड़ी बात यह है, इसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है। बच्चा, बड़ा, बूढ़ा, कोई भी इसे यूज़ कर सकता है बिल्कुल आसानी से, इसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है। और दोस्तों डाबर अपनी चीज़ों के साथ बिल्कुल भी रिस्क नहीं लेती और बिल्कुल भी एलोपैथिक नहीं है, प्योर हर्बल है, क्योंकि हर्बल चीज़ों से बनी है। आप देख सकते हो बहुत सारे कंटेंट है इसमें अच्छे अच्छे, और डॉक्टर भी आपको नहीं मना करेगा कि ये, क्योंकि ये बहुत ही अच्छा है, खांसी के लिए बहुत ही ज़्यादा बेस्ट है ये, और कोई भी इसे यूज़ कर सकता है और हर एक मेडिकल स्टोर पे बहुत आसानी से मिल जाएगा। दोस्तों आप लोग इस्तेमाल कर सकते हो। दोस्तों बिना डॉक्टर के सलाह के कोई मेडिसिन यूज़ नहीं करनी चाहिए और किसी मेडिसिन की आदत यानी लत नहीं लगाना चाहिए। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, अगली वीडियो में फिर मिलेंगे, तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्कार।